और हमको करना है संडे राइड। ओके, तो राइड के दौरान हमको जो है वो कोई दिक्कत नहीं चाहिए, और तो दिक्कत ना हो इसलिए हम जा रहे हैं आज इसका टायर चेंज करवाने। फ्रंट और रियर दोनों भी टायर जो है वो हम इसको रिप्लेस कर देंगे। मुझे जो है वो टायर्स काफ़ी दिन पहले ही इंस्टॉल करवाने थे, बट थोड़ा इशू चल रहा था, टाइम नहीं मिल पा रहा था, जॉब पे भी लोड था, तो थोड़ा डिले कर दिया हम लोगों ने। तो अभी जाके जो है वो टाइम मिला है इवनिंग में। अभी इवनिंग के हो रहे 6:18 एंड अभी हम जा रहे हैं उल्लासनगर, जो कि लगभग हमारे यहाँ से कुछ 15 से 20 किलोमीटर। तो अभी हम जाएंगे वहाँ पे, एंड इसका जो है वो रिमाउंट भी है तो उसको भी फिक्स कराएंगे अगर होता है तो, नहीं तो फिर नए टायर डायरेक्टली इंस्टॉल करवा लेंगे। तो गाइस बहुत ज़्यादा पापड़ बेलने के बाद हमको जो है वो मिल चुका है MRF का टायर, और टायर मिला तो ATM नहीं मिल रहा था, अभी दोनों मिल चुका है। और आगे अभी देख सकते हो राइट हैंड साइड में MRF का ब्रांडिंग। तो अभी मैं आपको भी दिखा देता हूँ कि कैसा टायर जो है वो हमने लिया है। सॉरी, ये रहा MRF का। तो यहाँ से हम टायर लेने वाले हैं। तो हमने देखा ये आगे पीछे दो। हाँ, दोनों साइड। ये नहीं 70 है, वो 70 है। ओके, तो ये फ्रंट साइड का। अब तो एक बार सर ये बैक साइड का रियर टायर है 110 mm का, एंड फ्रंट साइड में जो बैठेगा मैं आपको दिखा देता हूँ, एक सेकेंड। तो भाई जो है वो गया है टायर लाने फ्रंट वाला, ये रहा बैक साइड में अपना जो रियर टायर होगा ये। और गाइस हमको जो है इसका थोड़ा सा रिम आउट है, तो इसके चलते अपना जो एयर लीकेज होता है टायर में से, भाई साहब बहुत ज़्यादा गर्म है। एंड अभी इसको भी हम फिक्स करेंगे और इसमें इंस्टॉल करेंगे नए वाले अपने MRF के टायर। तो आपको जो है मैंने रियर वाला टायर जो है वो दिखाई दिया है। अभी देखते हैं फ्रंट साइड में हमको कैसा टायर देखने को मिलता है। भैया बोल के गए कि दोनों साइड में सेम ही डिज़ाइन देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से। तो देखते हैं अभी कैसा टायर देखने को मिलता है। इसका ही बिल बना के दे दो ये टायर। तो फ्रंट साइड में तो हमको टायर नहीं मिला, रियर वाला मिला, तो इसको अभी इंस्टॉल करेंगे। क्या 100-112 क्यों है तो? तो फिलहाल जो है वो हमने MRF का रियर टायर जो है अपना वो ले लिया है, बिकॉज अपने पीछे वाले टायर में भाई बहुत ज़्यादा पंक्चर थे, एंड उसके अंदर हमने जो है वो ट्यूब भी इंस्टॉल करवाया था। रिम आउट है इसके चलते, तो रिम आउट भी निकालेंगे एंड फिक्स करेंगे अपना MRF का न्यू टायर। मैं क्या बोल रहा है, मेरे को रिम निकाल के दो, वो रिम आउट है वो निकालना है मुझे। तो अभी अपनी गाड़ी का
को अपने गाड़ी का रिम निकाल लिया बिकॉज रिम बैंड था अपना। तो अभी यहाँ से रिम आउट निकालेंगे एंड फिर फिक्स करेंगे अपना न्यू टायर। और भाई अभी कहाँ पे गया? तो गाइस अभी इसमें से जो है वो रिम आउट निकाल रहा जा रहा है। पहले इसको हीट करेंगे, उसके बाद एक लेवल में लाएंगे इसके। एक साइड में नहीं, दोनों साइड में, तो दोनों साइड से करा जाएगा। देख लो आप इस तरीके से जो है रिम आउट निकाल दें। जहाँ जहाँ पे बेंड है वहाँ पे हीट करके वहाँ को हथौड़े से जो है वो सेट किया जाता है। भाई का काम देखना, ये काम पे भाई का पीछा है, ऐसा का लिफ्ट। ग्राइंडर से होने के बाद पॉलिश पेपर से घसेंगे। मेरे भाई से बात कर। हेलो तो गाइस अपना जो रिम का जो आउट था वो निकाला गया है। तो देखते हैं अभी अपना जो नया टायर है MRF का उसको फिक्स करके। साइड में साइड के हाँ भाई बहुत मेहनत लगा रहे इसमें। फिर भी घमंड हुआ ये, इसको घसेगा नहीं है। ब्रेक नहीं ना दबाए थे? नहीं दबाएगा नहीं, पूछ रहा हूँ यार। नहीं अटक रहा है इसके लिए बोल रहा हूँ। क्या अटक रहा है? ऐसा अटकता नहीं है, अटक रहा है इसलिए बोला। जो खाँचा रहता है ना थोड़ा अलग जाता है और कुछ नहीं होता है, उसको फिर खोल के ये करना पड़ता है। ब्रेक पकड़ेंगे ना, खुला रहेगा ना तो मुंह उसका जो स्टेटिक रहता है ना ऐसा फैल जाता है बस। प्रॉब्लम नहीं आएगा ना उससे?
उससे प्रॉब्लम नहीं आता भाई। वो क्या फिटिंग में बैठने में तकलीफ देता है।